हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुकन्या और आज मैं बात करने वाली हूँ एक बहुत ही कॉमन टॉपिक के बारे में जो कि है कफ एंड कोल्ड। कफ एंड कोल्ड से बड़े भी इफेक्ट होते हैं, लेकिन बच्चे को ये बहुत ज्यादा इफेक्ट करती है क्योंकि बच्चे की इम्यूनिटी पावर उतनी स्ट्रांग नहीं होती है। तो बच्चे बहुत ज्यादा इफेक्ट होते हैं कफ एंड कोल्ड से। तो ऐसे में आज मैं कुछ होम रेमेडीज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जो अपने बच्चे पे ट्राई कर सकते हैं और उन्हें कफ एंड कोल्ड में काफी रिलीफ मिल सकती है। तो क्या क्या वो होम रेमेडीज है, आइए उसके बारे में बात करते हैं और आज का वीडियो शुरू करते हैं। हमारे सारे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। फ्रेंड्स, अभी सीजन चेंज हो रहा है तो बच्चे में कॉफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम बहुत कॉमन हो गई है, वायरल फीवर की प्रॉब्लम बहुत कॉमन हो गई है। तो ऐसे में हम क्या क्या होम रेमेडीज ट्राई कर सकते हैं। आज मैं जो भी होम रेमेडीज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी वो सारी होम रेमेडीज मैंने अपने बेबी पे ट्राई की है और इससे उसे काफी रिलीफ मिली है। तो मैं आज वो सारी होम रेमेडीज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जो अपने बच्चे पे भी ट्राई कर सकते हैं। तो मेरी पहली होम रेमेडी है ब्रेस्ट मिल्क। आपका बच्चा अगर कफ एंड कोल्ड से इफेक्टेड है तो उसे ब्रेस्ट मिल्क जरूर दें। 6 मंथ तक तो वैसे भी बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क ही देना होता है। तो अगर आपका बच्चा 6 मंथ का है या 6 मंथ से छोटा है तो आप उसे ब्रेस्ट मिल्क जरूर दें, खासकर तब जब आपका बच्चा बीमार हो। क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में जो एंटीबॉडीज होते हैं जो इन सब चीजों से लड़ने की शक्ति देती है। इनफैक्ट ब्रेस्ट मिल्क सभी चीजों में, कफ एंड कोल्ड के अलावा भी अगर आपके बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो उसमें भी ब्रेस्ट मिल्क बहुत ज्यादा काम करता है। तो समय समय पर अपने बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क जरूर दें। जो मेरी दूसरी होम रेमेडी है वो है मस्टर्ड ऑयल। आपको बच्चे को मस्टर्ड ऑयल से मसाज करना है। उसके लिए आपको क्या करना है कि मस्टर्ड ऑयल को उसमें जो है आपको लहसुन की 8-10 कलियां डालनी है, अजवाइन डालना है और उसको बॉईल करना है। बॉईल होने के बाद उसे थोड़ा ठंडा सा होने दें और जब वो थोड़ा गुनगुना हो जाएगा फिर उसको छानकर उस तेल से बच्चे की मालिश करें। मालिश के लिए आपको क्या होना चाहिए कि बच्चे की रीढ़ की हड्डी और बच्चे का सीना और बच्चे के सर में उस तेल से आपको मसाज करनी है। जब आप बच्चे को इस तेल से मसाज कर रहे हो तो आपका रूम एयर नहीं होना चाहिए, बच्चे डायरेक्ट फैन के कांटेक्ट में नहीं होना चाहिए या फिर एसी या कूलर नहीं चल रहा हो, तभी आप इस तेल से बच्चे की मसाज करें। और जब आप मसाज कर चुके हो तो उसके आधा घंटा बाद ही बच्चे को फैन में या एसी में ले जाए। इससे बच्चे को बहुत रिलीफ मिलती है, बहुत आराम मिलती है सर्दी जुकाम में। और जो मेरी थर्ड होम रेमेडी है वो है तुलसी लीव्स एंड हनी। तुलसी लीव्स एंड हनी बहुत ज्यादा काम करता है सर्दी जुकाम में। मैं अपने बेबी के लिए हमेशा ट्राई करती हूँ। जब भी मुझे लगता है कि वो पूरे दिन में 1 से 2 बार उसने छींक दिया तो मैं उसे इमीडिएट जो है तुलसी लीव्स एंड हनी दे देती हूँ। इसके लिए आपको तुलसी लीव्स को लेना है, उसको वॉश करना है, उसको क्रश करके उसका जो रस होगा उसको निकालना है और उसके बाद उसमें 2 बूंद शहद की डालनी है और फिर बच्चे को देना है। अगर आपको लग रहा है कि बच्चे को बहुत ज्यादा सर्दी खांसी है तो आप उसे एक बार सुबह में दे दें और उसके बाद रात में सोने से पहले उसे पिला दें। इससे उसे बहुत रिलीफ मिलेगी, बहुत आराम मिलेगी। जो मेरी फोर्थ होम रेमेडी है वो है टर्मरिक मिल्क। टर्मरिक मिल्क भी बहुत काम करता है सर्दी जुकाम में। आप बच्चे को हल्दी वाला दूध जरूर दे सकते हैं। हल्दी वाला दूध देने से क्या होता है कि जो भी बलगम या फिर जो भी म्यूकस बन रहा होता है वो सारे को वो क्या करता है, पिघला देता है और वो बच्चे की बॉडी के थ्रू निकल जाती है, जिससे बच्चे को बहुत आराम मिलता है, बहुत रिलीफ मिलता है। जो मेरी सिक्स्थ होम रेमेडी है वो है सेलेन ड्रॉप। आप बच्चे को सेलेन ड्रॉप भी दे सकते हैं। सेलेन ड्रॉप जनरली जो है नोजल कंजेशन के लिए दिया जाता है। ये बेसिकली एक नमक पानी का घोल होता है। तो उसको आपको बच्चे के नाक में एक एक बूंद डालना है, जिससे बच्चे की जो पूरी सिस्टम होती है वो पूरी क्लियर हो जाती है, बच्चे आराम से सांस ले पाते हैं। जनरली सर्दी जुकाम में बच्चे का नाक बंद हो जाता है तो उन्हें सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, बहुत अनकंफर्टेबल बच्चे फील करते हैं। तो उस टाइम आप ये नजल ड्रॉप बच्चे को दे सकते हैं। जो नजल ड्रॉप मैं अपने बेबी के लिए यूज करती हूँ वो ये नजल ड्रॉप है, जो सेलेन नोजल स्प्रे लिखा हुआ है इसमें। आप ये अपने बच्चे के लिए जरूर दे सकते हैं, बहुत हेल्प करता है ये। अगर आपको इसका लिंक चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, ये आपको किसी भी केमिस्ट शॉप में मिल जाएगा। जो मेरी सिक्स्थ होम रेमेडी है वो है बेबी वेपर रब। आप बेबी वेपर रब भी अपने बच्चे को लगा सकते हैं। बेबी वेपर रब से ही बच्चे को अंदर से काफी गर्माहट मिलेगी और ये भी अगर आपके बच्चे को कंजेशन है तो उसमें भी बहुत हेल्प करता है। इसको आपको बेबी वेपर रब को बच्चे के गले में और बच्चे के सीने में लगाना है रात में सोने से पहले और फिर उसे कपड़े से ढक दें और सुला दें। वो काफी कंफर्टेबल फील करेगा, उसे अच्छी नींद आएगी। तो ये सारी होम रेमेडीज हैं जो मैं ट्राई कर चुकी हूँ और आप भी अपने बच्चे पे ट्राई कर सकते हैं। तो मेरी लास्ट जो सबसे इम्पोर्टेंट टिप है वो ये है कि अपने बच्चे को हाइड्रेट जरूर रखें। क्योंकि क्या होता है कि सर्दी जुकाम के टाइम में बच्चों में जो है पानी की कमी हो जाती है, बच्चे डिहाइड्रेट हो जाते हैं, तो इससे भी बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अपने बच्चे को हाइड्रेट रखें। अगर आपका बच्चा 6 मंथ का है या उससे छोटा है तो उसे ब्रेस्ट मिल्क जरूर दें। अगर बड़ा है तो उसे समय समय पर पानी जरूर पिलाएं।
तो ये सारी होम रेमेडीज आप अपने बच्चे के लिए ट्राई कर सकती हैं। अगर आपको फिर भी लग रहा है कि ये सारी होम रेमेडीज ट्राई करने के बाद भी आपके बच्चे को रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो आप अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। तो जो भी मैंने होम रेमेडीज शेयर की हैं वो सारी मैं अपने बेबी के लिए ट्राई कर चुकी हूँ, तो आप भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।